पंजाब के मेडिकल स्टोर्स पर जाली अद्वियात की फरोख्त का इंकशाफ। खांसी का मारूफ सिरप जाली तैयार करके फॉर्मिस पर फरोख्त। फेफड़ों के इन्फेक्शन में इस्तेमाल दवा भी जाली तैयार। हामला खवातीन के इस्तेमाल की दवा, जोड़ों के दर्द की नकली दवाएं बिकने लगी। डायरेक्टरेट ड्रग कंट्रोल पंजाब ने 8 जाली तैयार करदा अद्वियात का इस्तेमाल फौरी रोकने का अलर्ट जारी कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म हमजा शहबाज समेत दीगर मुल्ज़मान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस। लाहौर हाई कोर्ट ने शहजाद अकबर की दरख्वास्त को खारिज कर दिया। शहजाद अकबर ने FIA का बरीयत का फैसला चैलेंज किया था। चीफ जस्टिस मिसाल नीलम ने वकील के पेश न होने पर शहजाद अकबर की दरख्वास्त को खारिज कर दिया।